पता नहीं किसकी नज़र लग गई, मेरे 3 डॉग में से 2 को पार्वो वायरस हो गया। पार्वो वायरस में 1% चांस रहता है बचने का। पोमेरियन जो कि अभी 4 दिन से जो है पार्वो वायरस से जंग लड़ रहा है और इसकी हालत जो बहुत ज़्यादा ख़राब है, कुछ भी खा पी नहीं रहा है 4 दिन से। और अभी ये जर्मन शेफर्ड डबल कोट का जो बच्चा है, मैं 15,000 में इस बच्चे को खरीद के लाया था और इसको भी जो है पार्वो वायरस हो गया। और ये पूरे दिन जो है आज नहीं खाया है। दवा देने की कोशिश करता हूँ, लेकिन पार्वो वायरस ऐसा वायरस है जिसमें कुत्ता जो है कुछ खाता पीता नहीं है। दवा भी आप देंगे तो उसका असर नहीं करेगा, दवा भी जो है नहीं पीता है। मैं फिर भी ट्राई कर रहा हूँ, अपना पूरा वक्त दे रहा हूँ, पैसे जो है पानी की तरह इन कुत्तों के पीछे बहा रहा हूँ, क्योंकि ये मेरा बच्चा जैसा है। मैं बस पूरा कोशिश करता हूँ कि कम से कम ये ठीक हो जाए। आप सब भी दुआ कीजिए मेरा डॉग ठीक हो जाए।